दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए एक्सरसाइज 5.2 ऑफ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन ऑफ द क्लास 10th मैथमेटिक्स। क्लास 10th मैथमेटिक्स में अरिथमेटिक प्रोग्रेशन चैप्टर पर हम एक्सरसाइज 5.2 पर आज चर्चा करने वाले हैं, और आज हम आपको बताएंगे कि इस चैप्टर में कौन कौन से क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट हैं। तो आइए हमारे इस वीडियो का आप एंजॉय कीजिए और अपने ज्ञान को बढ़ाइए। तो हियर इज सम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ द चैप्टर 5, दैट इज अरिथमेटिक प्रोग्रेशंस ऑफ द सब्जेक्ट मैथमेटिक्स ऑफ क्लास 10th। So here is the first question: if m times the mth term of an AP is equal to n times its nth term, then show that m plus mth term of the AP is zero. तो यहाँ पे समझ में आ गया होगा इस स्टेटमेंट से कि हमें क्या करना है। mth term of an AP multiplied by m, एन nth टर्म ऑफ ए पी मल्टीप्लाइड बाई एन इज जस्ट इक्वल, देन शो दैट m प्लस nth टर्म इज जीरो। सो डियर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द mth टर्म एंड देन मल्टीप्लाई इट बाई m। आफ्टर दैट वी विल फाइंड द nth टर्म एंड देन मल्टीप्लाई बाई n एंड देन इक्वेट बोथ। After that, we will find the m plus nth term. So, we will get the result. So, let us start the solution of this question. Let the first term of AP is A and the common difference be D. हमने क्या किया? इसका first term A ले लिया और common difference D ले लिया. Oh dear, you know that nth term of AP is ए एन इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इन टू डी। अगर हम nth टर्म फाइंड करते हैं तो यहाँ n और यहाँ n लिखा जाता है, ठीक है। इसी को हम nth टर्म ऑफ ए पी कहते हैं, इसी को हम जनरल टर्म कहते हैं। सो वी कैन राइट हियर nth टर्म ऑफ ए पी। सो दिस इज nth टर्म, दैट इज ए एन, एंड दिस इज ऑल्सो रिटन एज टी एन। इसी को हम जनरल टर्म भी कहते हैं, ठीक है। सो वी विल यूज फॉर्मूला जनरली, दैट इज ए एन इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इन टू डी। अब यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, अगर हम फिफ्थ टर्म फाइंड करेंगे तो यहाँ फाइव पुट करेंगे, यहाँ फाइव पुट करेंगे। अगर हम इलेवेंथ टर्म फाइंड करेंगे तो यहाँ इलेवन पुट करेंगे, यहाँ इलेवन पुट करेंगे। अगर हम mth टर्म फाइंड करेंगे तो यहां पर m और यहां पर हम m पुट करेंगे, ठीक है। सो डियर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड mth टर्म ऑफ ap। हियर mth टर्म ऑफ n AP, this is dear AM equal to A plus M minus 1 into D. Let us, this is equation number first. Common difference आपका D था तो D ही रहेगा। First term आपने A लिया है तो A ही रहेगा। M term आपने find किया तो यहाँ M put करेंगे। After that nth टर्म क्या फाइंड करेंगे, nth टर्म। नाउ nth टर्म ऑफ एन ए पी, nth टर्म ऑफ ए पी डियर, what you can write here, an equal to a plus n minus 1
into D. Let us, this is equation number second. Okay. According to the question, you know that ATQ, according to the question, it is given that M times M into nth term. Equal to just n times, it means n into nth term. And here m term is written as am, m into am, and n into an, nth term is written as an. Now from equation first and second, first में देखिए am का value given है, क्या है, a plus m minus 1 into d, और second equation में देखेंगे तो an का भी value आपको पता है, a plus n minus 1 into d. So you put these two value in this step. So you can write from equation first and second, from equation first and second, we get m into a plus m minus 1 into d. And the right hand side, this n is same to same, and an equal to a plus n minus 1 into d. Now dear, we will transpose this right hand side side term into the left hand side. Isko hum pura ka pura left mein transpose karenge. To dekhiye kya milega aapko. Yes, you will get here m and a plus m minus 1 into d minus n and a plus n minus 1 into d, and this is dear 0. Right hand side of kya ho jayega? 0. Now first of all we will operate this small bracket. Ab hum small bracket ko operate karenge, to iske liye kya karenge, d se multiply karenge. So ye aap kya kya ho jayega, md minus d, aur yahan pe kya ho jayega, nd minus d. So let us see here. So now you will get m a plus md minus d and minus a plus nd minus d. So d se humne multiply kiya, equal to 0. After that dear, once again you can see that we will multiply it by m. अब हम क्या करेंगे, ये square bracket को operate करेंगे, और यहां भी square bracket को operate करेंगे, तो n से multiply करेंगे, और यहां भी m से हम multiply करेंगे. तो देखिए what you will get. Yes dear, you will get here am minus plus m square d minus md, and माइनस n से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस an माइनस n स्क्वायर d एंड माइनस n माइनस प्लस nd. सो डियर वी विल गेट माइनस an माइनस n स्क्वायर d एंड माइनस माइनस प्लस d स्क्वायर, एंड सॉरी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा nd इक्वल टू 0. नाउ व्हाट टू डू, After that we will arrange the term. हम क्या करेंगे, a वाले term को एक साथ लिखेंगे, square वाले term को अलग लिखेंगे, और ये term जो d के साथ है उसको हम अलग लिखेंगे. Three part में इसे हम divide करेंगे. So we will get here, just like that you can see that this is am minus an, and then plus m square d minus n square d, square wale term ko likh liya,
एंड देन माइनस कॉमन लेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे एम डी माइनस एन डी इक्वल टू व्हाट, जीरो। देखिए ध्यान से समझने की जरूरत है, हमने इसमें ये टर्म लिखा और ये टर्म लिखा लेकिन इसमें माइनस कॉमन ले लिया, माइनस कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा एम डी, और यहां माइनस कॉमन लेंगे तो ये साइन चेंज हो जाएगा एन डी। आफ्टर दिस स्टेप व्हाट टू डू, इस स्टेप के बाद आप क्या करेंगे, यस ऑफ कोर्स यू विल सी हियर वी विल गेट ए एज कॉमन, देन वी विल गेट एम माइनस एन, एंड हियर डी इज कॉमन सो वी विल गेट एम स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर। आफ्टर दैट इन द नेक्स्ट टर्म डी इज अगेन कॉमन सो वी विल गेट एम माइनस एन इक्वल टू जीरो। नाउ डियर हियर यू कैन यूज द आइडेंटिटी दैट इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इक्वल टू ए प्लस बी एंड ए माइनस बी, तो यहां आप क्या लिखेंगे एम माइनस एन एंड एम प्लस एन। सो यू विल अप्लाई दिस आइडेंटिटी हियर, यू विल गेट a m minus n and plus d, here you can write a minus b that is m minus n and a plus b that is m plus n and minus d, this is same to same equal to 0. Now dear you can observe that m minus n is present in all term, so you can take m minus n as common, आप इसको कॉमन ले लीजिए। तो जब आप कॉमन लेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यू विल गेट हेयर जस्ट यू कैन सी दैट एज एम माइनस एन इज कॉमन देन यू विल गेट इन द फर्स्ट टर्म ओनली ए एंड सेकेंड टर्म एम प्लस एन एंड ऑल्सो डी एंड इन द लास्ट टर्म माइनस डी equal to 0. Now we will transpose this m minus n to the right hand side and in this term you can see that d is the common in the second and third term. Second third term mein d common hai to common le lijiye, aapko kya milega a plus m plus n, d common aa gaya to minus 1 bachega aur yahan pe aa jayega common d equal to 0 divided by m minus n, m minus n transpose हो गया। आप अच्छे से जानते हो कि अगर किसी भी टर्म किसी भी नंबर को किसी भी वेरिएबल से 0 को डिवाइड करेंगे, किसी भी से 0 को डिवाइड कर जीरो से जीरो नंबर को किसी से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट क्या मिलेगा 0। तो आपको यहाँ पे रिजल्ट मिलने वाला है a plus m plus n माइनस वन इंटू डी, इसको हमने इस तरह से लिख लिया, ध्यान देना मैंने ऐसे ऐसे क्यों लिखा इसकी बाद में करेंगे, इक्वल टू आपको मिला 0। ठीक है, लेट अस दिस इज द इक्वेशन नंबर थर्ड, इसे हमने इक्वेशन नंबर थर्ड डाल दिया। ओके डियर नाउ वी विल फाइंड हियर दैट एम प्लस एंथ टर्म, हमें क्या चाहिए नाउ एम प्लस एंथ टर्म। तो हमने आपको बताया था जो टर्म हम पता करते हैं उसी को पुट करते हैं, तो यहां पे आपको मिलेगा क्या ए एम प्लस एन इक्वल टू ए प्लस, यहां भी आप पुट करेंगे एम प्लस एन माइनस वन इंटू डी। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको इस तरह से लिख लिया इंटू डी, चलिए यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक है, नाउ यू कैन ऑब्जर्व दैट इन द इक्वेशन नंबर थर्ड ए प्लस एम प्लस एन माइनस वन इंटू डी इक्वल टू क्या है 0, और यहाँ भी क्या मिला ए प्लस एम प्लस एन माइनस वन इंटू डी, तो यहाँ सेम ही चीज है ए एम प्लस एन माइनस वन माइनस वन डी डी, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा 0। सो यू कैन पुट हेयर दैट इज ए एम प्लस एन इक्वल टू 0
and am plus n means this is the m plus nth term. So finally you can write that m plus nth term equal to 0. So you can say that what? Hence proved. आपको यही प्रूव करना था कि इस एपी का एम प्लस एन टर्म जीरो होगा. सो दिस इज द आंसर. स्टेटमेंट ऑफ दिस क्वेश्चन, द सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ थ्री अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस आर एस वन एस टू एंड एस थ्री. द फर्स्ट टर्म ऑफ ईच इज यूनिटी एंड द कॉमन डिफरेंसेस आर वन टू एंड थ्री रेस्पेक्टिवली. Prove that S1 plus S3 equal to 2S2. इसका मतलब समझे, यहाँ पे थ्री arithmetic progressions हैं, थ्री APs हैं और उस सभी AP में nth term ही हैं, जिसमें first term सभी तीनों AP का 1 है, unity means 1 है और तीनों AP का common difference, first AP का common difference 1 है, second AP का common difference 2 है, third AP का common difference 3 है और first AP का sum S1 है, second AP का sum S2 है और third AP का sum S3 है. उस केस में आपको प्रूव करना है S1 plus S3 equal to 2S2. So how can you prove? You can prove easily dear. Since you know that the sum of nth term of AP is just equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d. This is the formula. This is the identity. So first of all, we will find the nth term of AP for the first AP. So let us start the solution of this question for first AP. And for first AP dear, what is given here? A equal to 1, n equal to n, this is same to same, d equal to also 1, this is given d equal to 1, and sn equal to s1. Okay. Now you use the identity which is given here. आप ये identity को use करेंगे. तो देखिए यहाँ ये कॉमन डिफरेंस है, तो हमने कॉमन डिफरेंस d इक्वल टू 1 लिख लिया और फर्स्ट टर्म इज यूनिटी, तो ये आपका a भी 1 लिख लिया. नंबर ऑफ टर्म्स इस ap में n है, तो n इक्वल टू n लिख लिया और sn इज गिवन दैट s1, दिस इज s1. सो नाउ डियर यू पुट ऑल द वैल्यूज हियर, यू विल गेट दैट इज sn इक्वल टू n बाय 2 2a, 2a means 2 into 1 plus n minus 1 into d is also 1. So dear, s1 is given that, sn is given that s1. So you replace, this is sn. आप देख सकते हो यहाँ पे sn का वैल्यू क्या है, sn का वैल्यू s1 है, तो आप यहाँ पे s1 पुट करेंगे तो देखिए क्या मिलेगा. Yes, of course you will get s1 equal to n by 2 and 2 into 1 means 2 plus n minus 1 into d को मल्टीप्लाई किया तो n minus 1 ही रहेगा. अब आप देखिए यहाँ पे 2 minus 1, what you will get? 2 minus 1 means only 1, plus का 1 मिलेगा, तो n plus 1 आपका यहाँ पे होगा. तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं this is s1 equal to n by 2 and n plus 1. So dear, this is the sum of first AP. Let us, this is equation number first. Now dear, for the second AP, we will take second AP. For second AP, here A equal to again 1 because all AP have the first term as unity. And d equal to here, this is 2, it is given in the question. N equal to n, this is the same to same, and sn is given that s2.
आप देखिए स्टेटमेंट में आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म है वो आपका यूनिटी है तो वन रहेगा, और कॉमन डिफरेंस सेकेंड एपी का टू होगा, और सम है जो एपी का वो एस टू होगा, और नंबर ऑफ टर्म इसमें भी एन ही रहेंगे। तो अब हम इसे सॉल्व करते हैं, फिर से वही सेम फॉर्मूला यूज करेंगे। सिंस एस एन इक्वल टू एन बाई टू टू एट इज गिवन दैट वन प्लस एन माइनस वन इन टू डी इज गिवन ऑल्सो टू, सो नाउ सिंप्लीफाइंग एस एन का वैल्यू पुट कीजिए। एस एन का वैल्यू कितना है यहाँ पे, एस टू है, डी का वैल्यू टू था, ए का वैल्यू वन है, एन की जगह आप एन ही पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो एस टू इक्वल टू एन वाई टू एन टू इंटू वन मीन्स टू प्लस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, टू एन माइनस टू। यू कैन सी दैट व्हेन यू मल्टीप्लाई दिस टू इंटू दिस टर्म देन टू एन एन माइनस टू, नाउ टू एन टू दिस इज कैंसल्ड आउट ईजली बिकॉज फर्स्ट इज पॉजिटिव सेकेंड इज निगेटिव, सो यू विल गेट द रिजल्ट एज एस टू इक्वल टू एन बाई टू इंटू टू एन। ओके, सो दिस इज लेटेस्ट इक्वेशन नंबर टू, इसको हम इक्वेशन नंबर टू ले लेते हैं। यहाँ पे हम टू से टू कैंसिल नहीं करेंगे, इसको बाद में देखेंगे, यहाँ टू से टू कैंसिल हो सकता है बट वी विल नॉट कैंसिल्ड आउट इट। सो दिस इज इक्वेशन नंबर टू। आफ्टर दैट फॉर द थर्ड एपी, फॉर थर्ड एपी इट इज गिवन दैट डियर ए इक्वल टू, दिस इज सेम टू सेम वन, एंड डी इक्वल टू फॉर द थर्ड एपी इज थ्री, नंबर ऑफ टर्म इज एन, एंड द सम ऑफ द थर्ड एपी इज एस थ्री अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। नाउ यू विल फाइंड द सोल्यूशन फॉर दिस, यू विल गेट सिंस एस एन इक्वल टू एन बाई टू टू ए, ए का वैल्यू कितना है वन, प्लस एन माइनस वन, एन की जगह एन ही पुट करेंगे, और डी आपका कितना गिवन है थ्री। ऑन सिंप्लीफाइंग इट यू विल गेट एस एन का वैल्यू आप बताओ कितना है दोस्तों, एस एन का वैल्यू है एस थ्री, तो यहाँ एस एन की जगह एस थ्री पुट करेंगे, ए वन वन पुट कर ही दिया, डी का वैल्यू थ्री था थ्री पुट कर दिया, टू इंटू वन कितना होता है टू ही होता है, थ्री से मल्टीप्लाई करिए तो थ्री इंटू एन कितना होगा थ्री एन, और वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू वन माइनस थ्री मीन्स थ्री एन माइनस थ्री यहाँ होगा और ये टू होगा। चलिए सेम वही चीज लिखते हैं जो आप बता रहे हैं, एस थ्री इक्वल टू एन बाई टू एंड दिस इज टू प्लस थ्री एन माइनस थ्री, यू कैन सिंप्लीफाई इट, टू माइनस थ्री कितना आएगा माइनस वन, सो यू विल राइट हियर जस्ट लाइक दैट एस थ्री इक्वल टू एन बाई टू एंड थ्री एन माइनस वन। सो लेट अस, दिस इज द इक्वेशन नंबर थर्ड, एस वन प्लस एस थ्री इक्वल टू टू एस टू, सो वी विल राइट द सेम थिंग्स हेयर, जस्ट यू कैन सी दैट इन द नेक्स्ट स्टेप। सिंस रिक्वायरमेंट इज एस वन प्लस एस थ्री इक्वल टू टू एस टू, सो वी विल राइट इट एज इट इज लेफ्ट हैंड साइड एंड दिस वन इज राइट हैंड साइड, सो वी विल टेक लेफ्ट हैंड साइड हेयर एस वन प्लस एस थ्री। नाउ यू पुट ऑल द वैल्यूज फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट एंड थर्ड। फर्स्ट इक्वेशन में देखिए आपने एस वन का वैल्यू फाइंड किया था, दिस इज द वैल्यू ऑफ एस वन मीन्स एस वन इक्वल टू एन बाई टू एंड एन प्लस वन, एन बाई टू और क्या है एन प्लस वन है, और एस थ्री का वैल्यू आपने भी पता किया, अभी देखिए जस्ट इक्वेशन नंबर थर्ड में ये वैल्यू है तो आप यहाँ पे ये वैल्यू एस थ्री का यहाँ पुट कर दीजिए,
So we will write here from equation first and third. Equation first and third we get. So it is dear S1. S1 means n by 2 into n plus 1. And S3 is n by 2 and 3n minus 1. ये वैल्यू आपने पुट कर लिया, यहाँ देखिए एन बाई टू थ्री एन माइनस वन है, सेम टू सेम पुट कर लिया और ये एन बाई टू। आप देखो यहाँ पे दोनों दो टर्म है, इन दो टर्म में कुछ कॉमन आ रहा है। भैया बताओ जरा क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ आपको कॉमन मिल रहा है एन बाई टू, आपने एन बाई टू कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा एन प्लस वन, और सेकेंड टर्म में क्या बचेगा थ्री एन माइनस वन। आप देखिए यहाँ वन से तो वन आसानी से कैंसिल हो गया और 3n n कितना होता है, दिस इज 3n और दिस इज 3n एंड दिस इज n, सो हाउ मच इट, यस डियर दिस इज 4n, n by 2 इंटू 4n। सो डियर नाउ वी कैन राइट दिस स्टेप एज दैट इज n by 2 एंड 4 को हम लिखेंगे 2 इंटू 2n। ठीक है, ध्यान से समझना। अब हम इसको ऐसे लिख रहे हैं n by 2, ये आप जो 2 देख रहे हैं इस 2 को हमने स्टार्टिंग में लिख लिया 2 इंटू n by 2 और इंटू 2n। वी विल राइट दिस 2 फर्स्ट ऑफ ऑल एंड देन रिमेनिंग थिंग्स n by 2 हियर एंड 2n इज हियर। नाउ डियर यू कैन सी 2 एंड 2n, n by 2 and 2n, this is given that as 2. तो अगर ये चीज हमें मिलती है तो उसकी जगह हम क्या लिखेंगे as 2. Yes, आपको that is 2 into, यहां भी वही चीज मिल रही है हमें n by 2 into 2n, तो हम यहां पे लिखेंगे as 2. That is 2s2 and 2s2, this is right hand side. So we can write this is right hand side. Now dear, since left hand side is equal to right hand side, therefore we can write here finally that is S1 plus S3 equal to 2S2. ठीक है ना, so we can write finally, hence proved. तो दोस्तों हमारा ये वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए।